हेलो गाइस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल मिस्टर राकेश नेचर लवर में। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज दोस्तों सुबह से ही बारिश हो रही है। चलिए मैं आपको व्यू दिखाता हूँ पहले बारिश का। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? आई होप आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब माय चैनल। आज के लिए सिर्फ इतना ही। तब तक के लिए बाय, गुड।